हे दोस्तों, आप सबका स्वागत है प्रो एडिटिंग लुक्स में। मैं हूं अंजन। आज दोस्तों मैं आपके लिए लाया हूं एक अनबॉक्सिंग। मैंने एक कीबोर्ड खरीदा है दोस्तों, ये एवोफॉक्स का 8GB कीबोर्ड है। इसका दोस्तों मैं अभी थोड़ा स्पेसिफिकेशन पहले बता देता हूं, उसके बाद मैं आपको अनबॉक्सिंग दिखाऊंगा। दोस्तों ये एवोफॉक्स कंपनी का डेथ रे 8GB कीबोर्ड है। दोस्तों ये है साइलेंट मेम्ब्रेन कीबोर्ड, मतलब इस कीबोर्ड में जितने भी की है दोस्तों एकदम साइलेंट है। मैंने यूज़ करके देखा है दोस्तों, बहुत ही बढ़िया है, बहुत ही बढ़िया। एंड विंडोज़ लॉक की, विंडोज़ को आप लॉक कर सकते हैं, इसका भी की है। एंड लाइट वेट एंड स्टर्डी, मतलब बहुत ही लाइट वेट है। मैंने इसका यूज़ करके देखा, मैंने आपको पहले ही बताया। दोस्तों ये एक 8GB कीबोर्ड है एंड इसमें दोस्तों एक दो नहीं बल्कि 8 इफ़ेक्ट है RGB लाइट की। तो ये दोस्तों कीबोर्ड मुझे इतना अच्छा लगा, मैंने अमेज़ॉन से इसे परचेज़ किया था। यही कोई 800 रुपये के आसपास ही पड़ा था, तो बहुत ही अच्छा है दोस्तों। आप ख़रीद सकते हैं, अमेज़ॉन पे जाइए ख़रीद लीजिएगा अगर आपको चाहिए। ये गेमिंग कीबोर्ड है, ऑफिस कीबोर्ड है, मतलब आप सब कुछ कर सकते हैं। आप ऑफिस में भी यूज़ कर सकते हैं, गेमिंग के पर्पज़ के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। बहुत ही बढ़िया है दोस्तों। तो इसका अभी मैं आपको थोड़ा अनबॉक्सिंग दिखाता हूँ। तो दोस्तों अनबॉक्सिंग कर लेते हैं। अभी ये रहा एवोफॉक्स कंपनी का डेथ रे कीबोर्ड। ये 8GB गेमिंग कीबोर्ड है दोस्तों। यह ट्रू प्रिज्म 8GB है, साइलेंट मेम्ब्रेन कीबोर्ड है, मतलब जितना भी यहाँ पे की है दोस्तों एकदम ही साइलेंट है। मैंने यूज़ करके देखा, मैं आपको अभी दिखा देता हूँ। एंड इधर एवोफॉक्स का लोगो है, पीछे थोड़ा सा और स्पेसिफिकेशन है। फुल साइज मेम्ब्रेन कीबोर्ड है, 6 ज़ोन 8GB बैकलाइट है। एंड दोस्तों बैकलाइट के बारे में बात करते हैं कि यहाँ पे एक दो नहीं मतलब 8 तरह का इफेक्ट है दोस्तों। तो मैं अभी थोड़ा बहुत आपको यहाँ पे दिखा भी दूंगा दोस्तों। एंड 8GB का जो लाइट का पावर है, मतलब आप ब्राइटनेस को इंक्रीज एंड डिक्रीज भी कर सकते हैं दोस्तों, ठीक है ना। तो यहाँ से दोस्तों इसको ऐसे खोलते हैं एंड ये रहा हमारा कीबोर्ड। कीबोर्ड एक केस में आता है दोस्तों, प्लास्टिक रैप है। तो इसको पहले प्लास्टिक को बाहर निकलते हैं ऐसे। एंड ये रहा दोस्तों हमारा कीबोर्ड। एकदम ही, मैंने कहा था ना, एकदम ही साइलेंट कीबोर्ड है। देखिए कोई साउंड नहीं है बिल्कुल भी, बहुत ही बढ़िया है। मैं आपको अभी थोड़ा दिखा देता हूँ। ये देखिए कीबोर्ड कुछ इस तरह से दिखता है। यहाँ पे एक लोगो है, यहाँ पे 3 LED लाइट है एंड पूरे कीबोर्ड पे ही दोस्तों 8GB LED लाइट है। दोस्तों ये वाला पोर्ट देखिए, यहाँ पे दोस्तों रबर दिया गया है, मतलब स्लिप नहीं होगा, ठीक है ना। इधर भी दिया गया है एंड इधर दोस्तों एक हाइट वाला स्टैंड दिया गया है ताकि हम हाइट पे एडजस्ट कर सके। एंड दोस्तों कीबोर्ड को अभी थोड़ा सा साइड करते हैं, देखते हैं अंदर क्या है। दोस्तों बॉक्स के अंदर ये एवोफॉक्स डेथ रे गेमिंग कीबोर्ड का एक क्विक स्टार्ट गाइड है। आपको अगर पढ़ना है तो पढ़ सकते हैं, मुझे पढ़ने की कोई ज़रूरत नहीं, तो इसे मैं बिल्कुल नहीं पढ़ूंगा अभी। कुछ स्टिकर्स है दोस्तों, अगर आप यूज़ कर सकते हैं तो यूज़ कर सकते हैं इसे कहीं पर भी। एक शायद टर्न ओवर सी हाउ, मतलब यहाँ पे लिखा है कि आपको एक रील बनाना है, स्टेप 1 स्टेप 2 स्टेप 3, तो आपको कुछ शायद गिफ्ट मिलेगा। तो मुझे उतना गिफ्ट कुछ नहीं चाहिए, इसको मैं ऐसे ही छोड़ दूँगा। एंड बॉक्स को अभी यहाँ से हटाते हैं। तो दोस्तों ये रहा कीबोर्ड। अभी मैं आपको दिखा दूंगा इसको ऑन करके, ठीक है ना। तो पहले ऑन कर लेते हैं। तो दोस्तों देख सकते हैं मैंने ऑन कर दिया है। एंड जो कीबोर्ड का मतलब की है, मैंने पहले ही कहा था एकदम ही साइलेंट की है दोस्तों, बहुत ही बढ़िया है। आप यहाँ पे देख सकते हैं, बहुत ही बढ़िया काम करता है। एंड ये नंबर प्लेट है, यहाँ पे 8GB लाइट है। मैं थोड़ा जो मेरा लाइट है ना दोस्तों, इस लाइट को पहले मैं बंद कर देता हूँ मोबाइल से, तो आप बहुत ही अच्छी तरह से इसे देख पाएंगे। ये रहा, मैं एक लाइट को बंद किया और दूसरा लाइट भी मैं अभी बंद कर दूंगा, ठीक है ना। दोस्तों आप देख सकते हैं मैंने सारा लाइट बंद कर दिया है। अभी आप देखिए कैसा लगता है, मतलब वाइट कलर का कीबोर्ड है, इसीलिए दोस्तों जो 8GB लाइट है ना बहुत ही अच्छा लग रहा है दोस्तों, ठीक है ना। तो अभी मैं आपको थोड़ा सा 8GB लाइट का जो इफेक्ट है इसको चेंज करके दिखाऊंगा, तो कैसा लगता है। देखिए दोस्तों फंक्शन बटन को प्रेस किया एंड ये 1 प्रेस करना पड़ेगा, तो ये वाला इफेक्ट है, ठीक है ना। अभी फंक्शन बटन को फिर प्रेस किया एंड 2 प्रेस करना पड़ेगा, तो देखिए ये जो इफेक्ट है ये चेंज हो गया अभी, ठीक है ना। अभी देखिए फंक्शन बटन को फिर से प्रेस करूँगा एंड 3 प्रेस करूँगा, तो ये वाला इफेक्ट होगा क्रिएट, देखा। एंड फिर से फंक्शन बटन एंड 4, तो ये वाला इफेक्ट होगा, देखिए
बहुत ही बढ़िया इफेक्ट है। एंड अभी 5 को प्रेस करते हैं ऐसे, 5 को प्रेस करने के बाद फिर से दोस्तों 5 को प्रेस कीजिए तो ऐसे दोस्तों एक ही कलर पे रहेगा। ये देखिए एक ही कलर रहेगा यहाँ पे। फिर से 5 को प्रेस करते हैं, फंक्शन बटन +5, तो ऐसे ही दोस्तों ये एक ही कलर पे रहेगा। फिर फंक्शन बटन एंड 6, तो ये देखिए फिर से थोड़ा सा ऐसा एक इफेक्ट चेंज हो जाएगा। तो दोस्तों फंक्शन बटन फिर 7 मतलब आप कस्टमाइज़ कर सकते हैं कहाँ पे आपका क्या लाइट होगा। तो मैंने पहले ही कस्टमाइज करके रखा था, ये एक ही तरह का कलर बन के रहेगा। कहीं पर भी आप कोई भी लाइट का जो कलर है उसको सेट करके रख सकते हैं। तो मैंने ये वाला कलर यहाँ पे सेट करके रखा है, आप देख सकते हैं। एंड फंक्शन एंड 8 मतलब ये ऐसे ही बंद होगा लाइट जब आप की को प्रेस करेंगे दोस्तों, कोई भी की को, तो तब दोस्तों लाइट ऐसे ब्लिंक करेगा। देख सकते हैं आप, कोई भी की मैं प्रेस कर रहा हूँ यहाँ पे तो लाइट ये चेंज हो रहा है, लाइट जल भी रहा है एंड लाइट का जो कलर है ये भी चेंज हो रहा है। तो मेरा जो सबसे फेवरेट है वो फंक्शन बटन एंड 1 है, तो ये ऐसे ही चेंज हो जाएगा ऑटोमेटिक। देखिए बहुत ही बढ़िया लग रहा है यहाँ पे। तो दोस्तों देखिए आप क्लोज, कितना बढ़िया लग रहा है ये कीबोर्ड देखने में। मुझे तो ख़रीदने के बाद दोस्तों बहुत ही बढ़िया लगा। आपको कैसा लगा दोस्तों कमेंट में ज़रूर बताइएगा। है दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताइएगा। दोस्तों सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए दोस्तों नेक्स्ट वीडियो के लिए। तो दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में बहुत जल्द मिलेंगे दोस्तों, तब तक के लिए थैंक यू सो मच।